نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم اجعلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو قبله وزل انبياء كله خيرا فسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعرف ايوه جس چیز کی اہمیت آدمی کا دل لے لیتا ہے اس کے لیے اہتمام کرتا ہے، اور جب اہتمام کرتا ہے تو اس میں قربانی دینی پڑتی ہے. ایک مثال دے دوں، کوئی مہمان آ رہے ہیں، رات کو 2:30 بجے ان کی فلائٹ ہے، ان کو آپ کو لانا ہے، تو 2:30 بجے کی فلائٹ کے لیے آپ کو کب جاگنا پڑے گا؟ اہتمام کریں گے، اس کے لیے الارم رکھیں گے، جگانے والا طے کریں گے، پھر وہ سامان نکالنا، اس میں آنا بڑا وقت لگتا ہے، تو اس کے لیے اہتمام ہو. اس اہتمام کے لیے نیند قربان کرنی پڑتی ہے، تھکنا پڑتا ہے، یعنی وہ وقت تو جاگنے کا ہے نہیں، لیکن آدمی جاگتا ہے، قربانی دیتا ہے. اسی لیے مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اس کام کے لیے مزاج بناؤ. خالی باتیں کرنے اور باتیں سننے کا نام تبلیغ نہیں ہے. فرماتے تھے کہ اس کام کے لیے جیسے مزاج ہوتا ہے نا، کہ ایک آدمی کو بچپن سے پکی چیز نہیں چلتی، کوئی کتنے ہی فضائل بیان کرے، میری ماں کے ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں، میری ماں کی تہجد کا قضا نہیں ہوتی ہے، میری ماں ایسی ہے، بس تیری ماں کی ساری گزری، لیکن میں جب کھٹی چیز کھاتا ہوں تو میرے حلق میں خراش ہو جاتی ہے، مجھے چھینکیں آتی ہے، آدمی اس کو نہیں پہنچتا. اس کا مزاج بچپن سے، کیونکہ ایسے ہی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کرتے تھے، ایک ہے نماز اور ایک ہے نماز کا مزاج، ایک ہے روزہ ایک ہے روزے کا مزاج، ایسے ہی زکوٰۃ اور زکوٰۃ کا مزاج، حج اور حج کا مزاج. ہم لوگ جو پڑھتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن نماز کا مزاج نہیں، کہ نماز کا مزاج کیا ہے، کہ جس طرح آدمی نماز کی 2 رکعت 4 رکعت میں سر سے لے کر پیر تک پورا پابند ہوتا ہے، قیام میں کہاں دیکھنا، رکو میں کہاں دیکھنا، قیام میں کیا پڑھنا، رکو میں کیا ترتیب پڑھنا، سجدے میں 2 سجدوں کے بیچ میں کتنی دیر بیٹھنا، ہے نا، یہ ساری پابندی ہوتی ہے تو نماز ہوتی ہے. کیونکہ یہ نماز کا مزاج نماز کے باہر، گھر میں ہوں، کاروبار میں ہوں، کیا دیکھنا کیا نہ دیکھنا، کیا بولنا کیا نہ بولنا، کیا سننا کیا نہ سننا، کدھر چلنا کدھر نہ چلنا، یہ سارا مزاج بن جائے نماز سے تو آدمی کی زندگی بنتی ہے، ورنہ دن رات تو گزرتے ہی ہیں، ہفتے مہینے سال کتنا گزر گئے. ایسے روزہ افطاری سے 2 منٹ پہلے، کوئی آدمی لاکھوں کی تھیلی رکھ دے کہ 2 ہی منٹ ہے یار، کل لے رہے افطار، اتنی دولت تیرے منہ پر، روزہ نہیں توڑ سکتا. ابھی ہم نے دیکھا عجیب آدمی، بنارس کا ایک آدمی تھا اور بہت بڑا مل مالک، کئی اس کی ملیں تھیں، بنارس میں تو کپڑے کا کام ہوتا ہے جیسے ہمارے یہاں سورت میں ہوتا. لندن سے آ رہا تھا، روزے کی حالت میں تھا، ایئرپورٹ پر گاڑی بلائی، گاڑی والا اس نے کہاں جانا ہے فلان جگہ، اس نے جو پتہ دیا تو وہ اپنے گھر کا پتہ دیا، اس کے گھر کا، اس کے گھر لے گئے تو اس نے آ کے اس نے کہا کہ میں چائے کافی لاتا ہوں، آپ کل نے پھر کھانا کھائی، کہنے میرا روزہ ہے، جی میرا روزہ ہے، میں روزہ نہیں توڑ سکتا.
वहाँ जब मक्का मुकर्रमा में उसने होटल में कहीं कमरा मिल जाए तो मांगा, कहीं किसी जगह नहीं, उसी तरह रहा। फिर कुछ साथियों को पता चला तो वो उनसे मुलाकात के लिए गए, क्या चाहते हैं आप? कि भाई रमज़ान का मुबारक महीना है, रमज़ान में उमरा करना हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के बराबर, बहुत अच्छा। उन्होंने उनको तवाफ कराया, कराया। खाना आप अब खाएंगे या कि तरावी के बाद इत्मीनान से खाएंगे? तीन दिन इसी तरह उनके गुजर गए। अब क्या चाहते हैं? कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत चाहते हैं। वहाँ जब रवाना हुए तो साथियों ने वहाँ के साथियों को फ़ोन कर दिया कि वे साथी हैं और ऐसे अहम आदमी हैं, और साथियों ने उनका इस्तकबाल किया, उनको रखा। अल्लाह की शान, ईद का दिन आ गया, दो दिन बाकी थे ईद में। उन्होंने कहा वापसी, तो साथियों ने कहा कि सारी दुनिया ईद के दिन तो ईद ही लेते हैं, सरवर कायनात से ईद लेने का दिन है, आप घर जाएंगे? इनके गले उतर गए कि हाँ ठीक है। फ़ोन किया घर वालों को तो घर वाली ने कि सारी उम्र तो ईद घर ही पर करते हैं, और अब आप कहने मैं तेरा भी टिकट भेजता हूँ, पर उन्होंने भेजा। ईद की नमाज पढ़ी, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिरी हुई, और ईदी ली अल्लाह के रसूल ने, ईदी में अल्लाह की और आपकी मोहब्बत, आपके दीन का काम, और जब मरूँ तो हुस्न खात्मा हो, मुझे भी मेरे बच्चों को, माशाअल्लाह। वो बड़ा ताजिर था और कई उसकी वो थी फैक्ट्री और कारखाने और क्या क्या। फिर उसको अल्लाह ने ऐसा कबूल किया, ऐसा कबूल किया कि उसको और उसके ख़ानदान को सबको कबूल कर दिया। मेरे दोस्तों, अल्लाह तो बंदे की तलब देखते हैं, इसलिए मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे अल्लाह के वास्ते इस काम को रस्म न बनाओ। ये तो कार्य नबुव्वत है, और नबुव्वत का काम नबुव्वत वाले मिजाज से होता है, जैसे तिजारत ताजर वाला मिजाज से होती है। इसीलिए फरमाते थे किसकी ये काम है, दीन है, दीन की मेहनत है। सारे नबी सारे पैगंबर अलैहिस्सलाम व तस्लीमात दीन लाए, दीन की मेहनत लाए। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामिल मुकम्मल दीन, ऐसा कि जैसे आपके बाद कोई नबी नहीं, ऐसे आपके दीन के बाद कोई दीन नहीं। वो दीन जिंदगियों में आ जाए, उसकी मेहनत का नाम दावत है। फरमाया कि दावत दावत जब बनेगी, जब मिजाज काश्काराना होगा। खेती वाले का मिजाज कुर्बानी में, एक जमाना होता है बोयाई का, बीज डालने का, वो कोशिश करता है कि अच्छे से अच्छा, चाहे जितना महंगा हो लेकिन अच्छा बीज मिले, लाता है। और जब बोयाई के लिए जाता है तो उससे पहले पहले ज़मीन को साफ करता है कि कोई कांटे या झाड़ियाँ इधर उधर की खुदरे घास वगैरह हो, उस सब जड़ समेत साफ करता है। उसके बाद फिर वो दाना डालता है। जिसने कभी खेती न देखी हो, कैसा बेवकूफ़ आदमी है, इतना अच्छा चावल, इतना अच्छा गेहूँ पिसवा लेता, रोटियां बनाता, पूरियां बनाता, समोसे बनाता, शाही टुकड़े पता नहीं क्या क्या बनाता खाता, ये क्या करे? ये तो तुझे पता जब चलेगा, जब तू जब कटाई होगी। इसीलिए कहा दुनिया मज़रअतुल आखिरा, दुनिया जो है वो आखिरत की खेती है, यहाँ बोयाई है वहाँ कटाई है। जब बीज डालता है तो मनो मट्टी उसके ऊपर होती, इतना सा दाना और कितनी मट्टी, फिर ऊपर से पानी देता है, वो बीज सड़ जाता है, अपनी जान खो देता है, बीज खत्म। दूसरे दिन ये खुद जाके ढूंढना चाहे तो बीज को ला नहीं सकता। लेकिन इस कुर्बानी पर अल्लाह को जो प्यार होता है,
इसलिए कि बीज डालने के बाद उसकी नजरें आसमान की तरफ, अल्लाह बरसाएगा उगेगी, अल्लाह बस अल्लाह उगाएगी तो होगी, अल्लाह नहीं उगाएगी तो नहीं। ठीक है, मिजाज बनाओ अपने पास जो कुछ अल्लाह का दिया हुआ है, जान माल सलाहियतें सूझबूझ ताल्लुकात हैसियतें, उस सब को लगा दो ऐसे जैसे वो बीज डालता है। अच्छे इसको पानी दो मोटे मोटे आंसुओं का, ठंडी ठंडी आहों का, रातों के जागने का, कि ये उसकी जड़ में पानी जाएगा। ये अल्लाह को इतना, इसलिए अल्लाह की तरफ से उस वक्त में आवाज है, कोई मांगने वाला है, कोई तोबा इस्तिग़फ़ार करने वाला, क्या तुमने जो आंसू बहाए हैं मैं उगाऊंगा। उसका सारी रुकावटों को अल्लाह दूर फरमाते हैं। इस बीज के लिए जितनी रुकावटें हैं, इस काम के करने वालों के रास्ते में ऐसी ही रुकावटें आती हैं। जैसे अभी बहुत लंबा ट्रैफिक था, ऐसा ट्रैफिक के रास्ता ही, वो भी एक रुकावट है, रुकावटें बहुत आती हैं। इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर जब पैगंबरी का ताज रखा गया और आपको जिम्मेदारी दी गई, तो सबसे पहली रुकावट आई घर वालों की तरफ से, चचा चची क्या कुछ किया अबू लहब ने और चची ने, और अबू जहल क्या कहता था, रुतबा और शैबा मक्के के सरदारान, यहाँ तक के लोग आए और इनका आप चाहते क्या हैं, बड़ा बनना चाहते हैं, सरदारी चाहते हैं, अगर सरदारी चाहते हो तो हम आपको पूरे कौम का सरदार बना देते हैं, दौलत चाहते हैं अरब की कीमती दौलत आपके कदमों में डाल देते हैं, हसीन और खूबसूरत औरतें चाहते हो जो आप चाहें, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह चुका, तू अपनी कह चुका, सुन जिस काम के लिए अल्लाह ने मुझको भेजा है, जिसके लिए मेरी बियासत है, एक पलक झपकने के बराबर इस काम से नहीं रुक सकता हूँ, तेरी दौलत तेरे पास, तेरी औरतें तेरे पास, तेरी हुकूमत तेरे पास, तेरे सरदारी तेरे पास। इसलिए कहते हैं जब तक दावत के काम की अजमत दिलों में नहीं होगी, उसके लिए हमें एहतमाम भी नहीं होगा। ठीक है, हो गया हो गया, नहीं हुआ नहीं हुआ, फिर कर लेंगे। इसलिए कहा रहे मशवरे दो तरह के हैं, एक मशवरा शैतान का और एक मशवरा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। शैतान का मशवरा आदमी ईमान की, आखिरत की, खबर की, हशर की, कुरान की, हदीस की, अल्लाह रसूल की बातें सुनता है, दिल कबूल करता है, लेता है, जी चाहता है, फिर जब तश्कील के लिए हाथ रखा जाता है तो ये इरादा है और बिल्कुल इरादा है, लेकिन यही भैंस पानी में, लेकिन के बाद यही। इसीलिए हदीस में आता है अत्तस्वीफ़ मिन शैतान, फिर करेंगे फिर करेंगे फिर करेंगे, ये शैतान। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशवरा बादिरु बिल अमाल सालिहा, नेक कामों में जल्दी किया करो, और जब दिल में कोई खैर का इरादा आवे तो उसे अल्लाह का मेहमान समझो, वो अल्लाह ने भेजा है, मुझे कुरान पढ़ना है, तस्वीर पढ़नी है, मुझे नकद चार महीने में जाना है, मुझे चिल्ले में जाना है, मुझे फलक सदका करना है, यानी दिल में आया कि ये अल्लाह की तरफ से है, ये खुदाई मेहमान है, और मेहमान का जब इकराम किया जाता है तो मेहमान खुश रहता कि जब इसके इरादे आवे, इरादा हो तो फिर आदमी देर न करे। अब आदमी को इख्तियार है कि चाहे शैतान के मशवरे पर चले, चाहे नबी के मशवरे पर चले, ये सारा मजमा सुन रहा है। इसी
इसलिए हमारा काम जो है वो कुर्बानी का। फरमाया कि एक तो मिजाज बनाओ खेती वालों का कि जो पूछे वो डाल दो, जो पूछे वो डाल दो, लेकिन उसकी नजरें होती है आसमान की तरफ, बादल आए कि नहीं, बरसे के नहीं, बरसे के नहीं, कैसे बरसी, जितना पानी चाहिए, जब चाहिए, जैसा चाहिए। कि जब आदमी अपनी कुर्बानी देता है जान की, माल की, और रातों के रोने की, आहों की, तो फिर अल्लाह की रहमतें, नजरें अल्लाह पर, हम कुछ नहीं, हमसे कुछ नहीं। वमा रमैत इज़ रमैत वलाकिन अल्लाह रमा, सारा सब कुछ होने के बाद भी यश्तें भी कर ली, शहरोजा भी लगाए, चिल्ले भी लगाए, मुल्कों में भी गए और ये भी किया वो भी किया, लेकिन हमने नहीं किया, वो अल्लाह ने उसकी तौफीक से हुआ। इसलिए अपने को कुछ ना समझना, अल्लाह ही सब कुछ। तो एक मिजाज बनाना है अपना काश्काराना, और एक मिजाज बनाना है ताजिराना। ये ताजिर है ना, वो अपनी चीज ग्राहक पर खपाने के लिए बहुत बड़ा सेठ है, जूते की दुकान है, किस्म किस्म के जूते, चप्पल भी, सैंडल भी, जूते भी, क्या क्या होता है। एक आदमी गांव का खड़ा है बाहर, जी क्या चाहिए, जी आइए। वो गांव से आया है, उसके पैर मट्टी में और कीचड़ में सने हुए, और वो शर्मा रहा है कि कारपेट बिछा हो, घबरा ये नहीं है आपके लिए बिछा है। ये ताजिर कहता है, वो शेर साहब जिससे मुलाकात के लिए लोगों को अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, अपना माल खपाने के लिए आइए, आइए आपके लिए, क्या चाहिए जी, जूता दे। इतना जूता कहा था कि उसने नौकर को ए, उसने लाके डब्बों का ढेर लगा दिया, ये फीते वाला है, ये डोरी वाला है, ये सैंडल है, ये चप्पल है, ये बगैर रेड़ी का है, ये एड़ी वाला। तो वो घबरा जाता है, घबराओ मत, इस दिखाने का पैसा नहीं है। आप देखो बहुत सारे, फिर कोई जूता जो उसको पसंद आया, सेठ अपने हाथ से पहनाता है, और जब बहुत अच्छी तरह फिट हो गया, वाह मिलो चलते चले जाओ, पैर नहीं ले, फजाइल बताता है, कीमत पूछी तो बहुत महंगी मालूम हुई, कि मैं तो गरीब आदमी, मेरे पास इतने कहाँ। घबराओ मत, देख लिया, पसंद आया, अच्छा है। ये पूरा शो मार्केट है, जूते का मार्केट है, चले जाओ। अगर इसी भाव में कहीं से मिले, और तुम लोग तो यहाँ आके ले, अरे इससे सस्ता मिले तो वहाँ से ले लाना, हम नाराज नहीं हो। ये फजाइल जो है ना हमारे, ये फजाइल इस तरह बताओ उम्मत को, ताजिरों को, काश्तकारों को, डॉक्टरों को, इंजीनियरों को, गरीबों को, अमीरों को, आवाम को, खवास को, कि उसके मुंह में पानी आ जाए। ये सेठ वो है कि जिसका बंगला, उसके बंगले पर चपरासी खड़े हैं, कोई चला जावे तो अभी सेठ आराम कर रहे हैं, अभी सेठ आराम कर रहे हैं, सेठ खा रहे। लेकिन यही सेठ अपनी चीज खपाने के लिए अपने हाथ से जूता पहनाता है। हमें उम्मत को इस मेहनत पर लाने के लिए अपने आप को बहुत नीचे लाना, हम कुछ नहीं हैं, अल्लाह बड़े उसका काम बड़ा, नबी बड़े नबी का काम बड़ा, किस्मत हमारी कि हमारे हाथों हो जाए। ऐसे फरमाया कि काश्तकारों की तरह अपना सारा सब कुछ लगा दो, ताजिरों की तरह अपने आप को नीचे उतारो, और अपनी चीज के फजाइल बता के लो दो। और मुलाजमत पेशा जो नौकरी वाला होता है ना, 8 बजे से 5 बजे तक ये सैलरी है, ये तनख्वाह है, नाश्ता तैयार नहीं है, अम्मा बीमार है, बच्चा रो रहा है, लेकिन बाहर बारिश हो रही है, बर्फ पड़ रही है,
गाड़ी पानी में है, सब कुछ बर्दाश्त। 8 बजे पहुंच जाऊं, और जब 8 बजे पहुंचता है तो सबसे पहले सिग्नेचर करता है। इनके सिग्नेचर होते हैं इस यकीन के साथ कि आज की तनख्वाह तो तय हो गई, मेरी हाजिरी हो गई। और ये पाबंदी 1 महीने तक रही इसी तरह कि वो पीछे बच्चा भी रो रहा है, माँ की दवा भी है और नाश्ता तैयार है, वो सब कुछ। लेकिन अगर इसी तरह महीना हुआ तो 1 महीने के बाद सैलरी मिलेगी, तनख्वाह मिलेगी। इनके मुलाजिमों की तरह के मुलाजिमत को मुलाजिम को जो तनख्वाह मिलने वाली है उसका लालच और उसकी उसकी उसका फिक्र इतना होता है कि रो रहा है बच्चा तो रोना तो अभी चुट्ठा हो जाएगा, दवा आ जाएगी, नाश्ता रास्ते में सैंडविच खा लेंगे, नहीं है तो आज गुजारा कर लेंगे। कहते हैं ना कि जब इसके तकाजे सामने आवे तो इस पर क्या कुछ अल्लाह देने वाले हैं, इसलिए ये फजाइल अमाल हैं। हमारे यूसुफ साहब रहमतुल्लाह इसको बहुत फरमाते थे कि हर अमल के वक्त में उसकी फजीलत के ध्यान के साथ मैं खड़ा हूँ, मैंने नीयत बांधी, अल्लाह की तमाम तर रहमतें मेरी तरफ मुतवज्जे हो गई। अल्लाह नूर, नमाज नूर, नूर का हिस्से नूर अंदर आएगा, जब नूर आएगा तो जुल्मत जाएगी, पाकी आएगी तो नापाकी जाएगी, अच्छाई आएगी बुराइयां जाएगी। इसीलिए कुरान ने कहा ना अल्लाह ने किसी के सीने में 2 दिल नहीं बताए, दिल एक है, एक ही रहेगा। अल्लाह की अजमत तो बड़ा है तो गैर की नहीं है, गैर की है तो अल्लाह की नहीं। इसलिए कलमा सीखो, नमाज सीखो, कौन है कि अल्लाह की जात हमारा पहला नंबर है, उसी के कब्जे कुदरत में सब कुछ है। पत्ता नहीं हिल सकता, रेत का जर्रा अपनी जगह नहीं छोड़ सकता, पानी की बूंद हर अपनी जगह नहीं छोड़ सकती, एक अकेली जात अल्लाह। कि इसको इतना बोल पहले दिन से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु बोलने को कहा, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह को बोलो। और फजा ने बताया कि जो आदमी दिन में 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, क़यामत में उसका चेहरा 14 रात के चांद से ज्यादा चमकदार नजर आने लगेगा। लेकिन जैसे मैंने कहा दोस्तों, दीन की बातें सिर्फ सुन लेने के लिए नहीं होती है, वो तो जिंदगी की जिंदगी में जगह देने के लिए। एक मरतबा सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जमात अम्मा जान हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आई। अम्मा जी के जी बेटो, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे वो अखलाक हमें बताइए। तो अम्मा ने कहा, अला ततलूनल कुरान, तुम लोग कुरान नहीं पढ़ते हो? हम तो कुरान पढ़ते हैं। खुल्कुल कुरान, जो कुरान में है वो उसकी जिंदगी आपकी जिंदगी में है, कोई लम्हा कोई सांस कुरान से अलग नहीं। लेकिन अल्लाह कब्र को नूर से भरे, मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, हमारे में और सहाबा में जो फर्क हो गया, हाथ पैर नाक नक्शे तो हमारे भी उनके भी ऐसे एक से, दो हाथ दो पैर दो आँखें दो कान, लेकिन कि वहाँ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतलो अलैहिम आयातिही वे ज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, ईमान की दावत, दिलों की पाकी तमाम गंदगियों से, किबर से, हसद से, दुनिया की मोहब्बत से सबसे पाक, और दीन सिखा रहे कि अल्लाह ने मुझको सिखाने वाला बनाकर भेजा और पहुंचाने वाला बनाकर भेजा। मैं यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि सहाबा नाक नक्शे में तो हमारे जैसे थे, लेकिन क्या मर्द क्या औरतें, क्या आवाम क्या पढ़े लिखे क्या अनपढ़, 100%
दिलों का रुख कुरान की तरफ। बाग में जा रहे हैं तो घर में आ रहे हैं तो गली में हैं तो अंधेरे में हैं तो बीमार हैं तो जवानी में हैं तो तंदुरुस्त हैं तो कुरान क्या कहता है, अल्लाह का हुक्म क्या है कि कुरान उनकी जिंदगी में उतरा हुआ था। इसलिए यूँ कहा कि जो अल्लाह को समझना चाहे, जो अल्लाह को पहचानना चाहे, वो उसके कलाम को पहचाने। जो उसके कलाम को पहचानना चाहे वो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानना चाहे तो आपके सहाबा को पहचान। हमारे तो ये नमूने हैं, लेकिन माने सुशा रहमतुल्लाह बहुत रोते थे, बहुत रोते थे। उम्मत ने कुरान ही को पीछे दिखा दी, पीठ के पीछे हिमालय पहाड़ भी हो तो नजर नहीं आता, और सामने अगर सुई भी हो तो नजर आती। कि हमारे ताजिर होने, काश्तकार होने, डॉक्टर होने, इंजीनियर होने, मालदार होने, गरीब होने, जवानों ने, औरतों ने, सब ने कुरान को पीठ दिखा दी। और कुरान की दुश्मनी की जितनी शक्लें हैं, कपड़ों में, खाने में, कमाने में, खर्च करने में, सब ने वो तरीके ले लिए जिससे आदमी बिल्कुल दीन से बेबहरा। इसलिए ये सारा काम मान लिया सागर रहमतुल्लाह फरमाते थे, हमारी ये चलत फिरत दिलों के रुख को सही करने के लिए है कि सबसे पहले दिल का रुख मखलूक से खालिक की तरफ, एक ही जात है उसकी आजमत, उसकी बड़ाई, वही सब कुछ, मखलूक से खालिक की तरफ, चीजों से आमाले नबूवत की तरफ, और दुनिया की चमक दमक से अमलों पर जो मिलने वाली आखिरत में नियामतें हैं जिसके अल्लाह ने वादे किए। इसलिए कहते हैं कि हमारे फजाइल उसमें वादे भी हैं, वादे भी हैं। नमाज को अगर अपने वक्त पर पढ़ी, जैसे रोजाना के फजर से लेकर जोहर तक जितने गुनाह, जोहर की नमाज पढ़ी तो सब माफ, ऐसे हर नमाज के फजाइल। और नमाज छोड़ दी तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने दुआ करते रहते थे, اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد نبيك صلى الله عليه وسلم। اے اللہ اپنے راستے کی شہادت دے اور اپنے نبی کے شہر میں موت دے۔ اٹھے اللہ کہے عمر، عمر تیرے لیے کہاں سے یہ ہوگا، لیکن آئے ہیں ایک پارسی نے ان کو خنجر مارا، لہو لہان، یہاں تک کہ بے ہوش ہو گئے۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہوش میں لاؤ، کہ کاہے سے ہوش میں آئیں گے، کون سی دوا دیں، کیا دیں، کہ نہیں ایک ہی ہے، صرف نماز یاد دلا دو، الصلاۃ یا امیر المؤمنین، امیر المؤمنین نماز، بھائی اتنا سننا تھا کہ ہوش میں آ گئے، اور اس وقت بھی پھر نماز کی دعوت دے گئے۔ ہمیں نماز پڑھنی بھی ہے، نماز کی دعوت بھی دینی ہے، دین سیکھنا ہے، دین کی دعوت دینی ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہے، اس کی دعوت دینی ہے، ایمان بنانا ہے، ایمان کی دعوت دینی ہے، تمام اغراض سے پاک اور ایک اللہ کو راضی کرنا اخلاص، اس کی دعوت دینی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس حال میں خون بہ رہا ہے، بے ہوشی میں تھے، صرف ہوش آیا نماز کے نام سے، اور اس وقت میں بھی نماز کی دعوت دی۔ یوں فرمایا، من ترک الصلاة لا حج له، لا حج له فی الاسلام، اور انتقال ہو، جو نماز چھوڑ دے اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں۔ یہ دعوت دی، مرتے مرتے بھی اس کی دعوت دی۔ ہم نے ابھی کام کو اتنی اہمیت نہیں دی ہے، نہیں میں کروں گا، لیکن مگر چونکہ اگرچہ ذرا سا،
بہانے بناتے بناتے حضرت ابو حبیب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بیمار تھے اور بیٹے کہہ رہے تھے کہ ابا تو بیمار نہیں سو, اب مدینے سے جا رہے قسطنطنیہ, ترکی تشکیل ہوئی, ابا بیٹا میں کیا کروں, انفرو خفافم و سقالا, انفرو خفافم و سقالا, ہر حال میں نکلو بھاری ہو یا ہلکے ہو. بیٹا یہ آیت مجھے چین سے دیکھنی, راستے اگر راستے میں میرا انتقال ہو جائے تو راستے میں دفن مت کرنا, جماعت کا جو آخری وہ ہے وہاں مجھے چنان چاہیے بھی قسطنطنیہ میں, ترکی میں, استنبول میں ان کی قبر ہے. میرے دوستوں کام تو ہوتا ہے قربانیوں سے, مجاہدوں سے, طبیعتوں کے خلاف, اور اسی لیے بڑے حضرت کے ملفوظات میں سب سے بڑے دشمن ہمارے دو ہیں. ہم نے تو بھائیوں سے ہی دشمنی کر رکھی ہے, چچا سے, ماموں سے, پھوپھی سے, سسرال والوں سے, پتہ نہیں کس سے ہمارے, اور اصل دشمن دو ہیں, نفس اور شیطان. شیطان کھلا دشمن ہے, نفس ایسا دشمن ہے کہ اپنا راستہ بنا. اسی لیے حضرت خضر علیہ السلام نے جو استغفار سکھایا, استغفرک لما تبت الیک منہ ثم عدت فی, پروردگار معافی مانگتا ہوں جس سے میں نے پہلے توبہ کی تھی پھر وہی میں کر بیٹھا, مجھے معاف کر. استغفرک لما اعطیتک من نفسی ثم لم اوفیک بہ, توبہ کرتا ہوں استغفار کا, میں نے کلمہ پڑھا تھا اور یہ کہا تھا تجھے مانا تیری ہی مانوں گا, وہی میں نے پوری نہیں کی, مجھے معاف. استغفرک للنعم التي تقويت بها على معصيتي, وہ تیری نعمتیں, نعمتیں تیری کی ہوئی, جیسی جیسی نعمتیں کوئی گن نہیں تھی, اسی سے میں نے گناہوں کے لیے کور کر, گناہ پر انہیں نعمتوں کو استعمال کیا. استغفرک لكل خير اردت به وجهك فقال طريفي ما ليس لك, ہر وہ عمل خیر جس میں ارادہ نیت تجھے راضی کرنے کی, نفس نے اپنا حصہ لے لیا. اس لیے دوستو, اور یہ صرف ایمان کے راستے سے مل سکتا ہے, روشنی سے جیسے راستہ دکھتا ہے نا, ایسے ایمان نور ہے, ایمان روشنی ہے, اور یہ روشنی میں بھی ایک تو وہ ہوتی ہے رات, کیا کہتے ہیں اس کو, نائٹ, ارے وہ جو بالکل چھوٹا سا بلب ہوتا ہے نا, کہ کیا کہتے ہیں, زیرو بلب, پھر 25, پھر 40, 60, اور پھر وہ جو میچ کھیلتے ہیں وہ رات ہی دن سے بدل جاتا ہے. کیونکہ ایمان میں طاقت پیدا کرو, ایمان میں کمال پیدا کرو, ایمان راستے سے جائے گا. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, ہمیں یؤمن باللہ ہی قلبہ, جتنا ایمان پاورفل ہوگا اتنا دل کو راستہ دکھائے گا. یہ تیرے بولنے کے بول ہیں, خبردار یہ نہیں بولنا چاہیے, یہ دیکھنے کی چیز ہے, یہ نہ دیکھنے کی, دل کو راستہ دکھائے گا ایمان. اس لیے بیمار علاج کے لیے ہسپتال میں ڈاکٹر کے پاس, اور وہ دواؤں کی ترتیب بتاتا ہے, یہ پینے کی ہے, یہ صبح کو, یہ 6 گھنٹے کے بعد, یہ لگانے کی ہے, یہ سیرپ ہے پینے کا ہے, بتا دیں اس کو, اس کے مطابق کرے تو تھوڑے دنوں میں تندرست ہو کے آ جاتا ہے. کہ یہ سارا کام اور اللہ کے راستے میں نکلنا, 4 مہینے اور چلے اور اندر اور باہر اور دور اور قریب اور مستورات کے ساتھ اور علماء اور عوام سب, یہ مجھے تو بہت پسند آیا. وہاں بنگلور میں ایک ہسپتال ہے, اس کا نام ہی شفا ہے, شفا ہسپتال, کہ جیسے مریض ہسپتال سے اچھے ہو کر تندرست ہو کر آتے ہیں, اور کیسی خوشیاں مناتے ہیں کہ جب آدمی صحیح اصولوں کے ساتھ, قربانی کے ساتھ, صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اپنی آخرت بنانے کے لیے جب محنت کرتا ہے, مجاہدے کرتا ہے, طبیعت کے خلاف کی چیزوں کو برداشت کرتا ہے, پھر اللہ پاک اسے
पर रास्ता देते हैं, वो ईमान बनता है। और जब ईमान बनता है तो ईमान ही असल है। पूरे दीन की जान ज़कात, हज, रोज़ा, नमाज, सारी चीज़ों की जान वो ईमान है। ईमान के बगैर का, ईमान के बगैर की नमाज नमाज नहीं, रोज़ा रोज़ा नहीं, हज कुछ भी नहीं। इसलिए फरमाते थे कलमा बनाओ अल्लाह के हर गैर से, किसी से कुछ नहीं, कोई कुछ नहीं, अल्लाह सब कुछ, अल्लाह ही सब। इसको इतना बोलो, इतना सुनो, इतना कि इसलिए कि आदमी जब किसी चीज को देखता है तो फौरन मुतासिर हो, ये बोल या बोल अल्लाह बड़े। इसलिए मुसलमान के अगर बच्चा पैदा होता है तो उसको तो पहले दिन सबक पढ़ाया जाता है, बेटा अभी आँख नहीं खोली है, अम्मा पापा को नहीं देखा है, और जब आँख खुलेगी और बोलना तो देखेगा दुनिया क्या क्या, कैसी कैसी, खबरदार पहले दिन का सबक अल्लाह अकबर। और क्या क्या, कैसी जवानी, कैसी तंदुरुस्ती, कैसी दौलत है, कैसा खानदान, क्या मरेगा तो इन्हीं चार तकबीरों के साथ दफन करेगा। इस थोड़े से अरसे में इस सबक को याद करना है। बड़ी ज़ात अल्लाह है, कितनी बड़ी, सारे इंसान, सारे जिन, सारे चरिन, सारे परिन, सारे कीड़े, सारे मकोड़े, सारे फरिश्ते, लाखों करोड़ों अरबों खजबों पत्नों, अनगिनत मरतबा अल्लाह अकबर कहें तो फिर कहा जाएगा अल्लाह अकबर। तुमने जितना बोला, जितना सोचा, जितना समझा, अल्लाह उससे बहुत बड़े। जितने वो बड़े उतनी उनकी कुदरत बड़ी, जितने वो बड़े उनकी फरमाबरदारी पर इनाम बढ़े, जितने वो बड़े उनकी नाफरमानी पर सजा उतनी बड़ी। इसलिए अल्लाह के यहाँ खानदान, बिरादरी, इलाका, ये नहीं, आमाल। और आमाल में सबसे पहले यही है अल्लाह को राजी करना। इसलिए मेरे दोस्तों, मसला जो है सिर्फ बात का और बयान का और इसका नहीं है, इरादे और कदम उठाने के। जो चलता है तो फिर अल्लाह चलाते हैं। सबसे पहले आदमी के अंदर में बात आती है, दिल जिस चीज़ को ले लेता है। जैसे हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला आग के पुजारी थे, पूरा खानदान। एक उनका जो पादरी था वो मर गया, दूसरे के पास गए, वो भी बीमार हुआ। अरे वो मर गया, तुम्हारा भी असाल है, हम क्या करें। तीसरे के पास गए, अरे तुम्हारे बाप से हम क्या करें। तो उसने कहा था कि नबी आखिर जमान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं। उनके आने का कहाँ आएंगे, क्या लब आएंगे, बस इतनी लग गई दिल को। और सलमान ने कहा था मुझे तो जाना ही है, काफिला कोई जा रहा था, भाई आप लोग कहाँ जा रहे हो, कि हम तो अरब जा रहे हैं। मैं चल रहा हूँ, आ ले लिया। रास्ते में उनका तोशा खत्म हो गया कि कोई चीज़ बेच दो, इसको बेचो। सलमान को बेच लिया है कि यहूदी के हाथ, उसने दरख्तों को पानी और खजूरें उतारने और उसमें लगा दिया। लेकिन जाते जाते उससे पूछा था कि भाई अगर मैं पहुँच भी जाऊँ तो पता कैसे चले कि यही वो अल्लाह के नबी हैं। के तीन अलामतें बताई, सदका नहीं खाते, हदिया कबूल करते हैं, और उनके शाने पर, उनके मोंडे पर एक गोश्त की बोटी उठी हुई है कबूतरे के अंडे जितनी, वो है खत्म नबूवत, नबूवत की मोहर है। चले बेच लिया। एक दिन खजूरे उतार रहे थे, इतने में उसका चचाजात भाई आया बाबा जी का, और बहुत मानशाएँ बक वह क्या हुआ। अरे भाई यहाँ एक आदमी है, वो कहता मैं अल्लाह का नबी हूँ। सुन लिया हजरत सलमान ने ऊपर कि चलो पहुँच रहा हूँ अपनी मंजिल के करीब। उतरे, कुछ खजूरें ली, सदके की लेकर आए। आप लोग मुसाफिर हो कहाँ और क्या, ये थोड़ी हजूर ने प्रणाम सत्कार लिखा तो और ठप्पा लग गया कि बिल्कुल पक की बात अल्लाह ने पहुँचा दिया। जो जिसकी तलाश में लड़ता है,
جس کو دولت چاہیے, ٹھکرے چاہیے, جتنے چاہیے, جتنے چاہیے اسے وہ ملتا ہے, جسے اللہ چاہیے اسے اللہ ملتا ہے. دوسری مرتبہ ہدیہ لے کر گئے, وہ قبول کر لیا کہ حق کی بات ہے. اب وہ مہر کیسے دیکھوں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیٹھ گئے پیچھے, لیکن حضور نے چادر اوڑھی. حالات تو اللہ بدلتے ہیں, ہوائیں اللہ چلاتے ہیں, پانی اللہ برساتے ہیں, اسی کے کرنے سے سب کچھ ہوتا ہے. مثل مشہور ہے پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے, خدا جو مہربان ہوتا ہے کنواں خود کھینچ کے آتا ہے. روزانہ زمزم کی بولتے ہیں, آ جی نا زمزم یہاں ہے, سورت میں زمزم کا کنواں. سلمان کی طلب پر اللہ نے ہوا چلائی اور ایسے زور کی ہوا چلی کہ چادر اتر گئی. مہر بھی کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد انک رسول اللہ. اس پر انعام کیا ملا؟ سلمان منا اہل البیت, سلمان ہمارے گھر کا فرد ہے, فیملی ممبر. یہ کام مجاہدوں سے, قربانیوں سے, طلب سے, رسم بنانے سے نہیں ہوتا. وہ جو ایمان میں طاقت آتی ہے اور اعمال میں جان پڑتی ہے, اور جیسے چیزوں کی لذتیں, یہ چیز بہت لذیذ ہے اور یہ بہت اچھا, پھر آدمی کو سنتوں کے اتباع میں, فرائض کی ادائیگی میں, اللہ کے حکموں کے پورا کرنے میں, اللہ کے نام کی رٹ لگانے میں جو مزہ آتا ہے. صاحب رحمت اللہ علیہ اس کام کو سمجھنے, اپنی زندگی میں اتارنے کے لیے کھیتی والوں کا, تاجروں کا, ملازمت پیشاؤں کا, اور پھر میں فرمایا شاہی مزاج, کہ بادشاہ جب قانون بناتا ہے تو پبلک میں بہت سارے ہوتے ہیں, کس پر کیا اثر ہوگا اس قانون کا, کہنے کا کہ سب کو لے کر چلنا ہے, نیوں کو, پرانوں کو, چھوٹوں کو, بڑوں کو, عوام کو, خواص کو, سب کو لے کر, اور سب کو اپنے سے اچھا سمجھنا. جب اس مزاج کے ساتھ چلیں گے تو ہم سب سے پہلے تربیت ہماری ہوگی, پھر ہمارے ہاتھوں من سن سنتن ادا لیل الخیر, خیر کی بات کرنے والا, اس کی رہبری کرنے والا, اس کو بھی اتنا ہی ملے گا جتنا وہ کرنے والے کو ملے گا. ہم چلیں گے چار مہینے میں, کتنی مسجدیں, کتنے محلے, کتنے گاؤں, کتنے شہر, کتنا سے بات کریں گے, کتنے تیار ہوں گے, وہ جتنا سارا سب کچھ کریں گے وہ سارا ہمارے چلنے پہ ہمیں ملے گا, ان کے اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اس لیے میرے دوستو, فضائل کو سامنے رکھتے ہوئے, فضائل کا علم سب سے پہلے آیا ہے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی فرماتے تھے, ہمارے کام میں فضائل مقدم ہیں. جب فضائل کے ذریعے دین سیکھنے, دین پر چلنے اور دین کا نفع یہ سمجھ میں آئے گا, دلوں میں اترے گا, تو پھر زکوٰۃ روکی ہوئی ہے اتنے سالوں کی, نمازیں اتنے سالوں سے نہیں پڑھ رہے ہیں, اتنے روزے قضا ہوئے ہیں, تو پھر اس سے قضا ہوں گے, پھر وہ مسائل پوچھیں گے. اور لوگوں نے اللہ کا شکر ہے, کتنے کتنے سالوں کی نمازیں جو نہیں پڑھی تھی وہ دہرائی انہوں نے پڑھی, روزے رکھے, زکاتیں دی. اس لیے دوستو, یہ ساری باتیں صرف سن لینے کے لیے اور بات کرنے والے کے لیے, کرنے کے لیے نہیں ہے. مجھے بھی عمل کرنا ہے, آپ کو بھی عمل کرنا ہے, اور اس کی پہلی بنیاد چار مہینے بتائی ہے. اس لیے ہمت کر کے بتاؤ, نقد چار مہینے کے لیے کون تیار ہے؟ اس پورے
मजमे में जिसके अभी तक एक साथ, मैं आपको क्या सुनाऊं, अभी हम गए थे पड़ोस में, 4804 जमातें उसे जमाती के लिए, कितनी 4804 मुल्कों की भी, अंदर की भी, साल वाले भी, डेढ़ साल वाले भी, हिम्मत करके फरमाओ, अल्लाह का शुक्र। हालांकि काम वहां यहां से गया है, दिल्ली से गया है, हमारे पास से गया, लेकिन उन्होंने उसकी कदर की। और ये अल्लाह का जाब्ता है, जो नेमत की कदर करता है अल्लाह नेमत को बढ़ाते हैं। हिम्मत करके फरमाओ जी भाई, बताना शुरू करे, नकद नियत करे, माशाल्लाह खड़े रहे। और बताओ भाई, यहाँ से काम गया और वहाँ से माशाल्लाह हजारों लोग अल्लाह के रास्ते में निकलते हैं। मौलाना ने नकद तकाजा रखा है, नियत कर कर खड़े हो जाए, जिसके हाथ तक नहीं लगे वो नियत कर लो। और बताओ, बहुत खा लिया, बहुत छोले, और किस्म किस्म के खाने और उस्तादियाँ और शहरियाँ और कपड़े और शादियाँ और क्या नहीं किया है, एक अल्लाह के दीन के लिए मांगा जा रहा है, जिससे नबी की आंखें ठंडी होती है। फरमाओ हिम्मत करके, बताओ दोस्तों, नियत करो, इरादे करो, मजबूत नियत होगी अल्लाह आसान कर देगा इंशाअल्लाह। दावत का मिजाज अल्लाह हमारा बना दे इंशाअल्लाह, ताजिराना मिजाज के साथ जो चलते हैं अल्लाह तबारक व तआला आसान कर दे। वो चार मिजाज, खेती वालों का, ताजिरों का, मुलाजमत के, उसमें से किसी एक पर आना है। अगर खेती करते हो तो उस पर आ जाओ, दुकानदार हो, कारोबारी हो, ताजिर हो तो उस पर आ जाओ। बनाओ खड़े होके, बताओ दोस्तों, नियत करो। आए थे इस सीमा के अंदर, दिल के अंदर बात अल्लाह ने उतारी है, अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए कुर्बानी का जज्बा बना है, तो हिम्मत करके, इरादा करके नाम लिखा। बताओ दोस्तों, पहला काम नियत करना है दोस्तों, हम नियत करें, अल्लाह निकालेंगे इंशाल्लाह, माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमा, खड़े रहे। और बताओ भाई, और बताओ, बताओ दोस्तों, इतना सारा कहने के बाद दो शादी करो भाई, उर्दू तो सब समझते हो अल्लाह के बंदो। अगर ये पूरे मजमे का हर साथी यूं समझे कि ये पूरी बात मौलवी साहब ने मुझसे कही है और तकाजा मुझी से कर रहे हैं, तो फिर देखो आप तस्किर का कारण होगा। और अगर हर एक दूसरे को देखता रहा तो फिर वो आपको देखेगा, नहीं है न वो, खड़े हो जाओ, खड़े होके बताओ दोस्तों, माशाल्लाह। बाहर है वो भी नियत करे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ से उठ के पिस्तल बांध के फौरन चार ना चले, वो तो शादी तरतीब बनाते हैं, तुम खड़े तो हो जाओ इस इरादे से, अल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। तरतीब बताई है रोजाना, हफ्तेवारी, माहाना। रोजा लाके मस्जिद का वक्त, हफ्तेवारी दो गश्ते मकामी का है, और सालाना, माहाना तीन दिन। अगर इतनी तरतीब काबू में आ जाए हर साथी की, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आगे के रास्ते खोलेंगे। कितने ऐसे, लाखों ऐसे हैं जिनके शुरू में तीन दिन लगे, अल्लाह ने ऐसा कबूल किया कि जिंदगियां कबूल कर। नियत करो सारे बच्चे, سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم اجعلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو أهله، واجزي الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. پروردگار کشلوار ہیں، گنہگار ہیں،
हमारी और पूरी उम्मत की पूरी पूरी बख्शिश फरमा दे, हमारी हमारे माँ बाप भाई बहन बीवी बच्चे और उम्मत की पूरी पूरी बख्शिश फरमा दे, उम्मत पर से अपनी नाराजगी को उठा ले, उम्मत को अपने कनफे आफियत में ले ले, उम्मत को अपने पनाह में ले ले, अकायद की इबादात की मामलात की माशरत की अखलाक की मसाजिद की मकाकिब की मदारिस की अल्लाह इस्मत की आबरू की इज्जत आबरू की पूरी पूरी हिफाजत फरमा, अल्लाह परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा दे, मुसीबत जदों की मुसीबतों को ख़त्म फरमा दे, मकरूज़ीन के कर्जे और जो जिस तरह की परेशानी में है उसकी परेशानी को दूर फरमा, जिनके घर उजड़ गए उनके घरों को आबाद कर दे, जो माँ बाप अपने औलाद की तालीम और तरबियत और उनके रिश्तों के लिए फिक्रमंद हैं उन्हें अच्छे सालह रिश्ते नसीब फरमा, बेहतरीन तरबियत फरमा, जितनी जमातें इस वक्त पूरी दुनिया में चल रही हैं और जिन साथियों ने इरादे किए हैं सबकी बेहतरीन तरबियत फरमा, अपनी ज़ात से अपना ज़ाती ताल्लुक नसीब फरमा, अपना क़ुर्ब नसीब फरमा, अपनी मायत नसीब फरमा, अपनी गैबी मदद शामिल हाल फरमा, हर शर फितने दुख दर्द भला मुसीबत से पूरी पूरी हिफाजत फरमा, वो तमाम खैर खूबियाँ जो हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे मांगी वो सारी हमें और पूरी उम्मत को मरहमत फरमा, जिन मुसीबतों आफतों बलाओं से आपने पना चाही हमें और पूरी उम्मत को अल्लाह उससे पूरी पूरी हिफाजत फरमा, अल्लाह अपने रास्ते की शहादत मदीने पाक की मौत मुकद्दर फरमा दे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यशिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Thank you.